ये ताजा ताजा दूध चोया जा रहा है जो बकरी का, जो भाई लगा पड़ा है, देख रहे हो आप यार। और ये वाली बकरी लंबे लंबे कान है, इसका दूध पियेंगे मजे। ये है मलाई वाला दूध, ताजा खूब है जो अच्छा, वो सब चल रहा है। और इस दूध की बनाएंगे चाय। ले भी दर्शकों दूध डाल रहे हैं, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। ये है ब्रेड पकौड़ा जो चाय के साथ हम लोग खाएंगे। एक भाई है वो चख रहा है यार मजे से, क्या बात है, क्या बात है।